भाई कुछ भाइयों का सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये आ रहा है, भैया चैन में से बहुत आवाज़ आ रही है और हम बहुत डिस्टर्ब हो रहे हैं। उसके दो सबसे बड़े रीज़न ये हो सकते हैं भाई, या तो तुम्हारी चैन बहुत ज़्यादा सूखी रहती है, तुम उस पर बिल्कुल ध्यान नहीं रखते। चैन पे ना हर 15-20 दिन बाद ल्यूब मार लिया करो, तुम्हें अलग ही पता चल जाएगा कि चैन जब सूखी पड़ जाएगी। ये देखो अभी मैंने इस पे ल्यूब कर रखा है, अलग से पता लग रखा है कि चैन बिल्कुल सही है, ओके रिपोर्ट है। और ज़्यादा ऑयलिंग वगैरह मत करवाया करो, उससे क्या होता है ना, रेत वगैरह बहुत चिपकता है बाहर रोड पे, तो ल्यूब मरवाया करो, ऑयलिंग वगैरह मत करवाया करो। चैन ल्यूब ले लो एक अच्छा सा, वो यूज़ किया करो, चैन में से नॉइस नहीं आएगी। जैसे तुम्हें लगे थोड़ी थोड़ी नॉइस आ रही है तो अपना चैन ल्यूब लगा लो। और चैन को ज़्यादा ढीली मत रखा करो, अभी बिल्कुल मेरी चैन टाइट हो रखी है, चैन ज़्यादा ढीली रखोगे तो भी नॉइस आती है चैन में से भाई। तो मेक श्योर इस बात का ध्यान रखना।